सभी देशवासियों को मेरा नमस्कार। मैं डॉक्टर संतोष शर्मा, एमडी होम्योपैथ। गर्मी का सीज़न चल रहा है। अमूमन हम सब कूलर, पंखा और एसी का इस्तेमाल करते हैं और अक्सर बच्चों को और बड़ों को, किसी को भी सर्दी के साथ साथ खांसी की शिकायत हो जाती है इस मौसम में। ऐसे मौसम में होम्योपैथी की एक बहुत ही शानदार मेडिसिन है ब्रेयोनिया एल्बा। इस दवाई का सेवन करने से सर्दी, खांसी या गर्म सर्द से होने वाली कोई भी तकलीफ़ से निजात पा सकते हैं आप। तो ये दवाई ज़रूर याद रखिएगा, ये जनहित में जारी है। धन्यवाद। मैं डॉक्टर संतोष शर्मा, एमडी होम्योपैथ, सतना, मध्य प्रदेश।